दोस्तों ये लड़की आती है और पैसे पे बैठ जाती है। लड़का नाराज हो जाता है। ये लड़की उठती है, अपने पीछे दिखाती है, इसके पीछे रुपये नहीं लगे होते हैं और ये लड़की तकिए में टैप चिपका के लाती है और तकिए पे पैसे पे घेर देती है और ये लड़की तकिए पे बैठ जाती है। अब जो लड़के ने करा वो देख के आप भी हैरान हो जाओगे। उससे पहले जो भोलेनाथ से प्यार करता है वही हमारी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करे। और ये लड़की तकिए को उठाती है, उसमें बहुत सारे रुपये चिपक के आ जाते हैं और ये लड़की यहाँ से चली जाती है और इस लड़के को कुछ भी पता नहीं चलता। ये लड़की